नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल एजुकेशन गुरुजी पर। और दोस्तों, किसानों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है, क्योंकि अभी कुछ पिछले कुछ 4-5 दिनों पहले जो मौसम है बहुत ख़राब हो गया था और ओलावृष्टि और बारिश के कारण बहुत सारे किसानों की जो फसलें हैं वो ख़राब हो गई है। तो अगर किसी भी किसान की जो फसल है वो ख़राब हुई है, तो आपको बस एक फॉर्म भरना है, वो फॉर्म भरकर जमा कराना है और आपको अपनी फसल का जो पैसा है वो मिल जाएगा। तो दोस्तों, ये देखिए एक फॉर्म है। सेवा में प्रबंधक एचडीएफसी एग्रो जनरल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड। फसल में नुकसान के संबंध में आपको अपना नाम लिखना है, पिताजी का नाम, कहाँ रहते हो, जिला लिखना है और पटवार हल्का यानी कौन से पटवार हल्के में आती है और खाता संख्या अपने मकान की वो लिखनी है और दिनांक लिखनी है और कौन-सी फसल है, कब खराब हुई थी और उसके बाद आपके हस्ताक्षर और ये आपकी सारी जानकारी जैसे आपका नाम, गाँव, तहसील, आधार नंबर, खसरा नंबर, क्रेडिट कार्ड संख्या, बैंक का नाम, फसल का नाम, मोबाइल नंबर, जिला, पटवारी ये सारी लिखकर आपको कृषि अधिकारी का नाम और उसके हस्ताक्षर सहित उनको जमा करा देना है और आपका जो पैसा है वो आपके खाते में आ जाएगा। लेकिन जो गिरदावरी और रकबा है उसकी संख्या का मिलान है वो आपके पास वहाँ होना चाहिए। इसकी जो पीडीएफ फॉर्मेट है मैं आपको दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, या आप मेरे को मैसेज करके मंगा सकते हो। धन्यवाद।